गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग हेली एंड वंशी। गुड मॉर्निंग मैम। टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू पोएम। It is unit number 9. Sing a song of people. It is given on page number 148. So open the page number 148. Yes, ma'am. Sing a song of people. Sing a song of people. लोगों का एक गीत गाते हैं। Everybody seems to be in such a hurry these days. You have seen that in this age, in this century, whenever we see that all the people are running here and there, nobody stop. For a while, everybody is moving here and there. In this age, in this era, all people are running here and there. You have seen this picture in bazaar, market, mall, everywhere. Even if our society, you will notice that all people are moving here and there. Correct, Harry? Yes. हाँ, हमारी आसपास हम बाजार में देखे या फिर इवन हमारी सोसाइटी में देखे, आज का जो युग चल रहा है, जो एरा चल रही है, उसमें क्या हो रहा है, सारे जो लोग हैं वो इधर उधर भाग दौड़ कर रहे हैं, राइट ना। एवरीबडी मूविंग हियर एंड देयर फॉर एनीथिंग या फिर समथिंग, किसी भी चीज के लिए सब लोग इधर उधर भाग दौड़ कर रहे हैं। ऐसी सबकी अभी लाइफ हो गई है, ओके, भाग दौड़ की वाली लाइफ। So this picture is seems this poem. आप इस poem में देख सकते हो कि सारे लोग कैसे भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, है ना? I wonder why means ये जो poem लिखी है लुईस मैंस्काई ने, वो wonder हो रहा है, उनको very wonder, he felt that why should all the people moving here and there? Why should they running? For what they are running? किसके लिए दौड़ रहे हैं? क्यों दौड़ रहे हैं? इतना भाग दौड़ क्यों मची हुई है? वो तो poet को भी नहीं पता है। Poet जो भी है भाग दौड़ वाली जिंदगी देखते हैं सबकी, वो बहुत ही wonder हो जाते हैं, मतलब अमेज हो जाते हैं देख के, उनको बहुत ही wonder feel होता है, amazement feel होता है कि why the whole people moving here and there? Why? मतलब क्यों सब लोग इतनी भाग दौड़ कर रहे हैं, किसके लिए इतनी भाग दौड़ हो रही है? तो दिस पिक्चर, दिस थॉट इज डिस्क्राइब इन अवर होम, अ सिंग अ सॉन्ग ऑफ पीपल। चलो लेट्स सिंग दिस पोएम। सिंग अ सॉन्ग ऑफ पीपल वॉकिंग फास्ट और स्लो, पीपल इन द सिटी अप एंड डाउन दे गो, पीपल ऑन द साइडवॉक, people on the bus, people passing in back and front of us, people on the subway, underneath and ground, people riding taxis round and round and round, people with their hats on going in the doors, people with umbrellas, vani trains and cars, people in tall buildings and in stories below, riding evaluators up and down they go, people walking singly, people in a crowd, people saying nothing, people talking loud, people laughing smiling, grumpy people too, people who just hurry and never look at you, sing a song of people who like to come and go, sing of city people you see but never know. So in this poem, people who are very hurry,
people who are running very slow, people who are very angry temperature, and people who are jolly, people who are living in big buildings, and people who are walking singly, people who are talking nothing, and people who are talking very loudly, people who are riding the taxis, people who are riding on the bus, people who are passing from us, from our behind, from on the on front of us, people who are going from the door, and people with umbrellas, which people are running and which people are passing through us. When sometimes what happens that we don't know them, हम उसे जानते भी नहीं है, फिर भी हम उसे देखते हैं दौड़ता हुआ भागता हुआ. So this picture is described in our poem. ये जो poem है उसमें लोगों के बारे में लिखा गया है जो अलग अलग प्रकार के होते हैं, अलग अलग लोग होते हैं. कैसे लोग होते हैं जो हमें रोज बरोज मिलते हैं, we everyday face them. Unknown person we face. जो पर्सन को हम जानते नहीं है फिर भी हमें रोज सामने मिलते हैं, तो वो अलग अलग प्रकार के लोग कैसे होते हैं वो हमें इस पोएम में सीखना है. चलो वन बाय वन स्टैंजा देखते हैं. सिंग अ सॉन्ग ऑफ पीपल, लोगों का एक गीत है. वॉकिंग फास्ट और स्लो, लोग कैसे चलते हैं, कोई फास्ट चलता है तो कोई कैसा चलता है, स्लो चलता है, फास्ट एंड स्लो. पीपल इन द सिटी अप एंड डाउन दे गो, जो लोग सिटी में रहते हैं वो अप एंड डाउन रोज चलते रहते हैं, कोई ऊपर चलता है कोई नीचे चलता है. अप एंड डाउन वाले उनकी लाइफ है. अप एंड डाउन चलना मतलब ऊपर नीचे तो कोई चलता नहीं है, बट यहाँ पे लाइफ के बारे में बोला है कि उनकी लाइफ कैसी है, अप डाउन है, कोई हाई है तो कोई लो है. ऐसे सिटीज में सब लोग चलते रहते हैं, घूमते रहते हैं, अप एंड डाउन. पीपल ऑन द साइड वॉक, पीपल ऑन द बस, कोई लोग क्या करते हैं, साइड वॉक चलते हैं, मतलब जो फुटपाथ बना हुआ रहता है वहां पे चलते नजर आते हैं, कोई लोग बसेस में नजर आते हैं. पीपल पासिंग इन बैक एंड फ्रंट ऑफ अस, कई लोग हमारे पास से गुजर जाते हैं. पासिंग मतलब हमारे पास से निकलना, वो कभी कभार हमारे पीछे से निकलते हैं, कभी कभार हमारे आगे से भी निकलते हैं. तो बैक का ऑपोजिट होगा इन फ्रंट ऑफ, बैक मतलब पीछे तो आगे हो जाती है इन फ्रंट ऑफ. Okay, so there are many types of backing, who passing behind us or who passing in front of us, who are riding on bus or who are walking on the footpath. कई लोग footpath पे चलते हैं, कई लोग bus पे चलते हैं, but जहाँ पे देखो तो बहुत सारा crowd है लोगों का, और वो पूरा crowd इधर उधर भाग रहा है. That is the situation in these days, in this world. मतलब अभी की जो सिचुएशन है भागदौड़ वाली जो लाइफ है सबकी, वो ही ये फॉर्म में लिखी है. पीपल ऑन द सबवे अंडर नीथ द ग्राउंड, अंडरनीथ का मतलब क्या होता है, अंडरग्राउंड, अंडरनीथ, अंडरनीथ का मतलब है अंडरग्राउंड. अंडरग्राउंड पाथ से चलते हैं, पीपल जो है वो सबवे से चलते हैं, मतलब मेन रास्ते से कोई निकलता है तो कोई अंडरग्राउंड रास्ते से निकलता है. पीपल राइडिंग टैक्सीज, कोई लोग टैक्सी में राइड कर रहे हैं, टैक्सी की सवारी कर रहे हैं, राउंड राउंड एंड राउंड, सभी जगह पे सब लोग घूम रहे हैं. पीपल विद देयर हैट्स ऑन गोइंग इन द डोर्स, पीपल जो है वो कभी कभी क्या पहन के निकल के जाते हैं, हैट्स पहन के निकल के जाते हैं. ओके, एंड अंडरग्राउंड का मतलब यहाँ पे आप बिलो भी लिया है, नीचे भी हो सकता है मीनिंग, और अंडरग्राउंड भी मीनिंग है, इसका दो मीनिंग है. गोइंग इन द डोर्स, पीपल विद अम्ब्रेलास व्हेन इट रेन्स एंड पोर्स, पोर्स का मतलब क्या होता है, रेन मतलब बारिश, और बारिश का जो पानी नीचे गिरता है तो उसे पोर कहते हैं, पोर. ओके, तो मॉनसून के समय में लोग आपको अम्ब्रेलास के साथ नजर आते हैं, तो बहुत सिचुएशन के हिसाब से आपको लोगों की भीड़ नजर आती है. पीपल इन टॉल बिल्डिंग्स एंड इन स्टोरीज बिलो, कोई लोग जो है वो बहुत ऊंचाई पे रहते हैं और कोई लोग उसके नीचे रहते हैं.
राइडिंग इवेल्यूटर अप एंड डाउन दे गो. राइडिंग इवेल्यूटर का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, लिफ्ट. इलेवेटर, इलेवेटर का मतलब है लिफ्ट. लिखो इवेलेटर, इलेवेटर मतलब लिफ्ट. इलेवेटर का मतलब ही ये है कि हम इलेवेटर से ऊपर नीचे जा सकते हैं. ओके, तो इलेवेटर मींस क्या होता है, लिफ्ट. तो कई लोग आपको राइड करते नजर आते हैं लिफ्ट में, ऊपर नीचे जाते हैं आते हैं. पीपल वॉकिंग सिंगली, पीपल इन क्राउड. कई बार आपने देखा होगा कि पीपल वॉकिंग सिंगली मतलब वो सिंगल चलते हैं. एंड समटाइम वी कैन सी दैट पीपल वॉकिंग इन क्राउड. तो सिंगल का ऑपोजिट फॉर्म हो गया क्राउड. सिंगल मतलब अकेला और सबके साथ में चलना, तो क्राउड. ओके, तो सिंगल इज ऑपोजिट ऑफ क्राउड. सो समटाइम वी कैन सी दैट पीपल वॉकिंग सिंगली विथ नो वन, एंड समटाइम वी सो दैट people are walking with a crowd. People saying nothing, people talking loud. कई लोग प्रकार के लोग ऐसे होते हैं जो चुपचाप चले जाते हैं, चुपचाप हम देखते ही जाते हैं. कई लोग ऐसे होते हैं जो अकेले होते हैं, देखते बहुत सारी बातें फोन पे या किसी और से बहुत सारी बातें करते करते जाते. People laughing, smiling, grumpy people too. People कितने प्रकार के होते हैं, कोई हंसते हंसते निकलता है, कोई बहुत स्माइल होके निकलता है, कोई ग्रम्पी होता है. ग्रम्पी का मतलब क्या होता है, एंग्री पीपल, टेम्पर, शॉर्ट टेम्पर्ड वाले, ग्रिम, ग्रम्पी. देखो सो देयर आर मेनी काइंड्स ऑफ पीपल आर देयर. सम आर लाफिंग पीपल, सम आर एंग्री वन. तो बहुत सारे लोग हमें भीड़ में नजर आते हैं. People who just hurry and never look at you. कई लोग ऐसे होते हैं जो बहुत ही जल्दी में होते हैं. हरी, हरी मतलब क्या होता है, जल्दी में, और आपके सामने कभी देखते भी नहीं है. Sing a song of people who like to come and go. लोगों का गीत गाते जाओ जो आपको आपके आपके आसपास से गुजरते हैं और जाते हैं. Sing of city people you see but never know. सिटी के लोगों का गीत गाओ जो देखते तो हो बट आप जानते नहीं हो. नेवर नो मतलब आप उसे कभी भी पहचानते नहीं हो. ऐसे भी लोग आपके पास से निकलते हैं बट वी नेवर नो दैट. ओके, तो ये जो सॉन्ग था पीपल का वो अभी की जो सिचुएशन चल रही है उसके बारे में है. ओके, इफ देयर इज एनी क्वेरी सो यू कैन आस्क. कुछ नहीं समझ में आया हो तो बंसी और हैली No, ma'am. आया समझ में? No, कौन सी, कैसी है पोयम, किसके बारे में है, बोलो बताओ. बताओ कौन सी. वंसी मैम कुछ सुनाई नहीं दे रहा. सुनाई नहीं दे रहा है तो कैसे सुनाई दी होगी, जो मैंने पूरी पोयम आपको समझाई वो कैसे समझा आपको समझ आई होगी सुनाई नहीं दे रहा है तो. हेली क्या पूछा मैम आपने, मैम क्या पूछा, क्या आपने पोयम, आपको पोयम में से क्या समझ आया, किसके बारे में थी पोयम मैम की. मैम ये पोयम पब्लिक पब्लिक के बारे में थी. और मैम ऐसा ऐसा है कि कोई कोई चलकर जाता है फास्ट फास्ट, कोई धीरे जाता है, कोई बस से जाता है, तो कोई चल के जाता है. यस मैम. कोई स्माइल करके जाता है तो कोई हंस के जाता है. मैम मैं बताऊं? बोलो मैम. विंटर में सब कोई स्वेट अम्ब्रेला लेके जाता है, कोई विंटर जैकेट पहन के जाता है. यस हाँ. यस मैम.
तो ये जो है वो हमारी जो अभी की सिचुएशन चल रही है, भागदौड़ वाली सबकी लाइफ, सिटी लाइफ बताइए। आप शहर की लाइफ देखो, कभी बाहर निकलो ऐसे ही सैर करने के लिए, तो अभी क्या देखने मिलेगा कि सब लोग भागदौड़ कर रहे हैं। क्यों भाग रहे हैं? सब अपने अपने काम के लिए भाग रहे हैं, बराबर। बट पहले ऐसी सबकी लाइफ नहीं थी। अभी हम रोड पे निकले तो हमें चलने की भी जगह नहीं मिलती है, क्योंकि व्हीकल्स बहुत सारे बढ़ गए। सभी लोग अभी जल्दी में रहते हैं, क्योंकि सबकी लाइफ ऐसी हो गई है कि एवरीवन आर इन हरी। हरी मतलब सब लोग बहुत ही जल्दी में होते हैं अपना काम निपटाने के लिए। तो दिस इज द सिचुएशन इज डिस्क्राइब्ड इन द पोल दैट इज रनिंग इन द डेज। तो इन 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 डेज जो अभी के दिन में जो चल रही है, अभी के जो दिन चल रहे हैं, 21st सेंचुरी चल रही है, तो 21st सेंचुरी के लोग कैसे हैं? तो उस लोगों के बारे में की एक पोएम थी, उसके बारे में आपको न्यू वर्ड्स और ऑपोजिट वर्ड्स मिले हैं पोएम में से, तो आपको नोट डाउन करना है, लिख दो। आई विल सेंड द पीडीएफ ऑफ दिस पोएम, सो यू हैव टू राइट द क्वेश्चन आंसर ऑफ दिस पोएम फ्रॉम द पीडीएफ। वी विल डिस्कस द क्वेश्चन आंसर टुमारो ऑफ दिस पोएम, ओके। इसी पोएम की कल क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, उससे पहले आपको लिख के रखना है। आप लिख के रखोगे तो आप मुझे क्वेश्चन आंसर बता पाओगे, ओके। तो एक बार पीडीएफ किसको देखिए, क्वेश्चन आंसर देख लेना, फिर मुझे साइन करना ग्रुप में, एंड देन वी विल डिस्कस इट, ओके बंसी। वी विल मीट विद द क्वेश्चन आंसर ऑफ दिस टुमारो।